हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। केमती अच्छी आशा करुँगी आपण मैंने बहुत भलरे थे। तो मुझे आसी जाइए आज आउ एक नुआ रेसिपी सहित। तो थंबनेल देखिए आप बुझी जाइए रेसिपीटी कौन रोचे। हाँ, आज रोचे चिंगुड़ी मलाई करी। तो तापाई कौन कौन इनग्रेडिएंट्स दरकार आसतु मो सहित। किंतु ता पूर्व चैनल जे नुआ अच्छा दया करके लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक कर दिंतु। ए जाए सब्सक्राइब करना मुझे जानी कहले ही आपण मैंने सब्सक्राइब करेंगे। तो सब्सक्राइब करने जस्ट गोटे सेकेंड भी लगे। तो दया करके मत सपोर्ट करंतु। तो एबे चलतु तो मलाई करी प्रस्तुति करवा। तो ये भल भाव चिंगुड़ी को धोईकी प्लेन करने तापर ये गोटे चामच अदा रसुण पेस्ट दे देची, कटा पियाज गोटे मीडियम साइज रो मोटी पियाज नहीं तापर ताकू मु से लुण हलदी गुंड कटा बिलाती स्मॉल साइज रो दे सोरिष तेल दे ताकू मु भल भाव गोलई नौची। तो देखि पार्थिबे मुझे केमती हल्का हाथ रे गोलौची। आपण ठीक सेमती हल्का हाथ रे ही ताकू गोलेबे। भल भाव रे गोलई सारी ताकू 15 मिनिट रेस्ट रे छाड़ी देबे। तापर मुझे गोटे पैन टे नहीं कि तेल भल भाव रे गरम हो गला परे सेथिरे चीनी मु दे देइची जोटा कि कलर करिवो। तो तरकारी रे कलर पाई मु एथिरे चीनी दे सारला परे चीनी रो कलर हो सारला परे मु एथिरे किछि कटा पियाज आउ लंका कंचा लंका दे दे ताकू मु गोले नहीं सारा पर जो चिंगुड़ी को मु गोले के रखी थी ताकू मु एथिरे दे भल भाव रे फ्राई कर नउची। चिंगुड़ी को मु वीडियो नवा पई भूली जाई छी। चिंगुड़ी जो मु मसला सहित गोले के रखी थी सेथिरे मु अल्प हल्का चीनी ऐड करची। तो जोटा कि मु वीडियो नवा को भूली जाई छी। तो आपण सेथिरे टिके चीनी ऐड कर देबे दे ताकू भल भाव रे फ्राई करबे। देखंतु बिलाती एटी भल भाव रे सिझी आसलानी। तो बिलाती और पियाज भल भाव रे मिक्स होगा पर्यंत ताकू फ्राई करिवे। तो ये देखंतु ऑलमोस्ट बिलाती मिक्स हे आसलानी। तो आउ अल्प हबो ताकू ड्राई हवा पर्यंत आपण एमती फ्राई करिवे जोटा कि गैस रो फ्लेम मीडियम टू हाई रहइबो। तो ये देखंतु चिंगुड़ी सहित मसला ऑलमोस्ट मिक्स हो आसलानी। तो ताकू पूरा ड्राई हवा पर्यंत फ्राई करेंगे। तो ये मोर ड्राई हो जाए। तो ये मुझे गोटे नड़िया रस काढ़ रखी। तो एबे से रस मुझे ऐड कर देकी भल भाव में बॉयल हाँपाई मुझे छाड़ दूची। आपण केमती ग्रेवी रखिए आपण सही हिसाब से देखिए। तो मत सेमी ग्रेवी दरकार थिला। तो मुझे से फाड़े नड़िया देची। तो मु भल भाव में बॉयल हाँपाई छाड़ दूची। तो ता उपरे ये बॉयल हो सारा पर मुझे किसी रंग पाई लंका गुंडी आउ गरम मसला दे मुझे भल भाव में मिक्स कर नौची। तो देखंतु ऑलमोस्ट मोर तरकारी हो आसलानी। ताको एबे गोटे बाउल को सर्व करनबा। एमती बनातु आ खातु। कमेंट माध्यम रे कहबे केमती लागिला। रहिली जय जगन्नाथ।